الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم البر حسن الخلق والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهد هم اس کو اگر گننا شروع کر دے تو شاید اس میں دنوں کے دن لگ جائیں گناہ کے کام کتنے ہیں اور گناہ کی تعداد کیا ہے تو وہ شاید کبھی بھی پورے نہ ہوں لیکن یہ اللہ کے پاک پیغمبر کا ایک معجزہ ہے اللہ نے آپ کو جوامع الکلم سے نوازا آپ کو وہ الفاظ دیے گئے آپ کو وہ علم دیا گیا کہ آپ کے مختصر الفاظ میں بات پوری سمٹ جائے واضح ہو جائے تو اب یہ سوال ہے تو مختصر لیکن اس کی تفصیل مختصر نہیں کہ مجھے بتائیں نیکی کیا ہے اور گناہ کیا ہے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنا باکمال خوبصورت جواب دیا جو آج ہمیں سیکھنا چاہیے اور اس پر کچھ بات کرنی ہے فرماتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا البر حسن الخلق یہ نیکی کی تعریف ہو گئی البر حسن الخلق نیکی تو نام ہے اچھے اخلاق کا والاثم ما حاك في صدرك وكرهت ان يطلع عليه الناس گناہ کیا ہے فرمایا گناہ ہر وہ چیز ہے جو تیرے دل کے اندر کھٹک پیدا کر دے تیرے دل میں ایک بے چینی پیدا کر دے اور تم ناپسند کرو کہ لوگ تمہارے اس کام پر مطلع ہو جائے اب دیکھیں ایک تفصیلی بات کو سمیٹ دیا گیا اور مومن کے لیے قیامت تک کی زندگی میں یہ پیمانہ واضح ہو گیا کہ نیکی کا خلاصہ کیا ہے اور گناہ کا خلاصہ کیا ہے البر حسن الخلق کہ نیکی نام ہے اچھے اخلاق کا اخلاق اب یہ ضروری ہے کہ ایک مسلمان کو یہ پتا ہو کہ اخلاق اور اخلاقیات ہے کیا انسان کی طبیعت کے اندر جو جذبات ہے ان جذبات کے اندر اعتدال آ جائے دیکھیں علماء نے اس کی بہت بہترین خوبصورت اور مختصر تعریف لکھی اخلاق کی انسان کی طبیعت کے جذبات میں اعتدال آ جائے دیکھیں ہر انسان کو اللہ نے ایک طبیعت دی فرق ہے دنیا کا ہر انسان ایک طبیعت کے ساتھ نہیں ہے فرق ہوتا ہے زمین آسمان کا بلکہ ایک ماں باپ کی اولاد کی طبیعت میں بھی فرق ہوتا ہے ایک ماحول میں رہنے والوں کی طبیعت میں بھی فرق ہوتا ہے ہر طبیعت کے اندر کچھ جذبات ہیں ہر موقع کے اعتبار سے یہ طبیعت کے جذبات یہ معتدل ہو جائیں اعتدال کے اندر آ جائیں نہ انسان اس طرف سے تجاوز کرے نہ انسان اس طرف سے تجاوز کرے اب مثال کے طور پہ
किसी को तकलीफ के अंदर देखा कि वो भूख से, प्यास से, दर्द से, बीमारी से बेचैन हो के लोट पोट हो रहा है, इस मौके पर इंसान की तबीयत के जज्बात क्या होंगे? अगर मेरा जज्बा मुझे कहे, खुदा न खास्ता, कि भाई जो होता है होता रहे, मैं क्यों दर्द सर लूं इस पर, ये सही है गलत है? गलत है, ये गलत है। लेकिन अगर मेरा जज्बा मुझे कहे कि भाई जो इसके साथ होता है वो होता रहे, तो मकसद ये कि मेरे जज्बात में एतदाल नहीं, इखलाकियात से मैं खाली और आरी हूं। दूसरी सूरत यह है कि मैंने उसको तकलीफ में देखा और मैं दौड़ता हुआ उसके पास आया, लेकिन आने के बाद अब उसके साथ करना क्या है, उसकी इस तकलीफ का मदावा और दूरी की तरतीब क्या है, आके उसके साथ बैठ के उसके पैर दबाने लग जाऊं, वो कहे जी मेरे जिस्म में दर्द है, कमर में दर्द है, पेट में दर्द है, भूख से मैं मर रहा हूं, लेकिन मैं कहूं जी मैं तो आपके पैर दबाऊंगा, थोड़ी खिदमत करूंगा, तो एक जज्बाती अमल तो है, लेकिन सही है या गलत है? गलत है, वो भी गलत है। अब तीसरी सूरत यह कि किसी को भूख प्यास के अंदर देखा, तो फौरन पहले तो मैंने अपनी हैसियत देखी, अपने जेब देखे, उसने इजाजत दी जाके उसके लिए खाने पीने की कोई चीज लाके रख दी, नहीं है जाके किसी से बात की कि भाई इसकी कुछ तरतीब कर दे, मैं आपको उसकी उस फौरी तकलीफ का एहसास करके उसको दूर करने की फिक्र कर ले, ये इंसानी तबीयत के जज्बात का एतदाल है दोस्तों, ये असल इखलाक है। अब इसको आप तमाम नेकियों के अंदर ले जाए, तमाम खूबियों के अंदर ले जाए, जब इंसान के अंदर ये हुस्न खुल्क पैदा हो जाए, तो ऐसा इंसान मुतवाज़ भी होगा, ऐसा इंसान अच्छी सीरत वाला भी होगा, ऐसा इंसान खिदमत गुजार भी होगा, ऐसा इंसान नरम दिल भी होगा, ऐसा इंसान इबादत गुजार भी होगा, ऐसा इंसान तकवा तहारत वाली जिंदगी भी गुजार रहा होगा। क्यों? इसलिए कि उसकी तबीयत के जज्बात में एतदाल आ चुका है। और इसको आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुलासतन जिक्र फरमाया, अल बिर्रु हुस्नुल खुल्क, नेकी तो नाम है हुस्न इखलाक का, अच्छे इखलाक। अब गुनाह क्या है? फरमाया वल इस्मु माहाका फी सदरिक, गुनाह वो है जो तेरे दिल के अंदर एक खटका पैदा कर दे, खटक पैदा कर दे, तुझे बेचैन कर दे, और ये अल्लाह की तरफ से एक अजीम नेमत है कि इंसान को कोई ऐसा काम करते हुए कि जो उसको अच्छा नहीं लग रहा और दिल में एक बेचैनी सी आ रही, जैसे मिसाल के तौर पे आप बाहर, आपका कोई दोस्त आया, अभी उसने कॉल की जी मैं मस्जिद के गेट पे खड़ा हूं, जरा आप मुझसे अमानत ले लें, जल्दी से आ जाए, मुझे जाना है। आप भागते हुए गए, लेकिन जब गए तो पता चला कि जी आपके चप्पल तो इस रैक में रखे हुए, वहां कुछ साथियों के चप्पल पड़े हुए, तो पहन लेने चाहिए ना या नहीं पहनने चाहिए? किसी और के चप्पल, चाहे वो मस्जिद की सीढ़ियों में पड़े हुए हों, वो उसकी इजाजत के बगैर नहीं पहने जा सकते, चाहे आपका 10 सेकंड का काम है। अब देखिए, वहां पहुंचने के बाद आपके दिल में एक खटक जरूर आएगी, ये चप्पल पहन लूं या नहीं पहनूं, पीछे लौटकर अपने चप्पल उठाने जाऊं तो वापस आऊं, या 2 सेकंड का तो काम है यही पहन के चला जाऊं। ये जो कुछ देर के लिए आपके दिल में एक हलचल सी हुई ना दोस्तों, ये दिल का वो निगरान है जो अल्लाह ने हर बंदे को अता कर दिया। अब जो चीज समझ नहीं आ रही, आपको उस दर्जे का इल्म नहीं, हुक्म नहीं पता, आपको करीब में कोई आलिम नहीं जिससे आप पूछ लें, लेकिन आपके दिल ने आपको थोड़ी देर के लिए हिला दिया, तो समझ जाए ये है अल इस्मु माहाका फी सदरिक, भाई जो चीज मुझे दिल में बेचैन कर रही है
मुझे तो वो काम नहीं करना है, बस चाहे कुछ वक्त लग जाए पीछे आए, अपने हिस्से के चप्पल उठाएं और जाके अपना काम कर लें। बात समझ गए? या पानी का तकाजा हुआ, पीने के लिए गए और आपको लगा कि जी वहां तो बड़ा रश लगा हुआ है, तो बड़ी मुश्किल से एक गिलास हाथ आया। अब आपने कहा यार नीचे बैठूं, फिर उसको तीन घूंट के अंदर पीऊं, इतना तो वक्त नहीं है। चलो एक गिलास पानी है ना, खड़े होकर घटाघट एक घूंट के अंदर इसको खत्म कर लेता हूं। लेकिन दिल ने कहा कि भाई ये तो बड़ों ने सिखाया नहीं, आज तक तो यही सुनते हुए आए कि पानी में सुन्नत ये कि उसको बैठ के पिए, पानी में सुन्नत ये कि कितने घूंट में पिए, तीन घूंट में, किस हाथ में गिलास पकड़े, सीधे हाथ में। अब ये जो कुछ देर के लिए आपके दिल के अंदर खटक पैदा हुई, ये वो दिल के अंदर बैठा हुआ निगरान और मुफ्ती है जो आपको मजबूर कर रहा है कि आपको इस काम से रुक जाना चाहिए। और इसी से इंसान बहुत सारे गुनाहों से बच जाता है। दोस्त, अल्लाह पाक ने दिल के अंदर एक ऐसी कैफियत रख दी, एक तराजू रख दिया अल्लाह पाक ने, और उस तराजू को एक कांटा दे दिया, उलमा ने लिखा। लिहाजा जब कुछ गलत होने लगता है तो वो कांटा अंदर से चुभन पैदा करता है कि मत करो, अभी जब तक इस चीज को समझ नहीं लो इसके करीब मत जाओ, इससे रुक जाओ। तो जो सलीमुल फितरत होता है वो इसको समझ के उससे फौरी तौर पे रुक जाता है, वो अपने आप को रोक लेता है। और अगर खुदा ना खास्ता इंसान इस रो के अंदर बहता चला जाए, जैसे आजकल हम हैं, हम क्या करते हैं, एक चीज गलत थी लेकिन हमने अपने लिए कुछ दलाइल अपनी तरफ से बनाए हुए हैं, अखस किए हुए हैं। दोस्तों कुछ चीजें माहौल ने हमें दलाइल दे दिए। अब एक काम गलत है, बिल्कुल गलत है, सबको पता है गलत है, लेकिन हम में से बहुत बड़ा तबका उसको करता है। क्यों कर रहे हैं जी? सब कर रहे हैं, ये हमारी कितनी मजबूत दलील है हमारे पास। भई आप ऐसा नहीं करें ये गलत है, ये जो सारी दुनिया कर रही है, ये हमारे अवामी मजबूत दलाइल है। एक गलत काम को अपने लिए जायज करने का आसान तरीका क्या है जी? सब कर रहे हैं तो मेरे न करने से कौन सा आसमान टूटे? गलत गलत है, सारी दुनिया उस पर एक तरफ खड़ी हो जाए लेकिन मेरा दीन और मेरा शरीयत उसका हुक्म नहीं टूटे, मैं एक जानिब खड़ा हो जाऊंगा। इसलिए आज मेरे अजीजों, दोस्तों, बुजुर्गों, हमारे माहौल में, मुआशरे में इस बात की नफी नहीं कि बहुत सारी खराबियां। अब हमें वो मुश्किलात हैं जो रोजमर्रा की है, घरेलू है। अब किसी से आप कहें कि यार ये बिजली का कुंडा मत लगाएं, ये तो गलत है ना, मत लगाएं, ये कहते पूरे मोहल्ले ने लगाया हुआ। ये गैस खींचने वाली मशीन, ये कंप्रेसर मत लगाएं, ये चीज गलत है, तो पूरे इलाके ने लगाया हुआ। ये दलील हम अपने आप को फराहम कर रहे होते, ये एक बड़ी दलील है। अच्छा, इसी तरीके से एक गलत काम हो रहा है जी, मत करें। भाई हमारे कितने हुकूक मारे गए, हम तो टैक्स देते हैं, हमारे भी कितने हुकूक मारे गए, दो चार हम भी कर लें। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, ये वो जाहिलाना और फुरसूदा बातें हैं जो अंदर के दिल में बैठे हुए उस निगरान को आहिस्ता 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 कमजोर कर देते। वो इंसान की सलीमुल फितरती बिलाखिर कमजोर होते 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 वो मर जाती है, वो खत्म हो जाती है। वो अंदर का एहसास दिलाने वाला कांटा अपना काम छोड़ देता है। जैसे किसी चीज के स्प्रिंग होते हैं ना दोस्तों, स्प्रिंग, मशीन के स्प्रिंग होते हैं, तो हर स्प्रिंग की एक लिमिट है, एक हद है उसको खींचने की, उसको दबाने की ना। आपने देखा होगा बच्चों को बाज दफा आप खिलौने देते हैं,
उसको खींचने और दबाने की भी कुछ हदूद होते हैं, लिमिट होती है। इन बच्चा है, आपने आधे घंटे बाद देखा तो वो चीज़ के स्प्रिंग व्रिंग सारे ढीले खराब बेकार हो चुके हैं, जाके डस्टबिन का हिस्सा बन गए। भाई क्या हुआ? भाई उसको दिया, उसने स्प्रिंग ढीले कर दिए, खराब कर दिया, अब वो चीज काम नहीं कर रही। अल इस्म माहक फी सदरिक, गुनाह वो है जो तुम्हारे दिल के अंदर खटक पैदा कर दे। अंदर अल्लाह ने एक निगरान बिठाया हुआ है, एक तराजू रखा हुआ है, और जब भी कोई मोमिन किसी काम की तरफ बढ़े और उसको उस काम का हुक्म पता नहीं कि करूं नहीं करूं, ये सीढ़ियों में रखे हुए चप्पल पहनूं नहीं पहनूं, ये पानी का गिलास खड़े होकर पीऊं नहीं पीऊं, तीन दिन से बिजली नहीं आ रही कुंडा लगाऊं नहीं लगाऊं, गैस की प्रॉब्लम चल रही है वो मशीन लगा के सारी लाइन की गैस खींच लूं नहीं खींचूं, किसी दूसरे के इंटरनेट की डिवाइस लगी हुई है उसको क्या पता है, चलो कुछ आगे पीछे करके जो है उसका डेटा मैं भी इस्तेमाल कर लूं नहीं करूं, ये वो जिंदा मसाइल है हमारे माहौल के। अभी जो कुछ देर के लिए आपको आपका जमीर हिलाएगा ना, बेचैन करेगा, समझ जाए कि अंदर का बैठा हुआ मुफ्ती आपको मना कर रहा है, मत करें अभी फिलहाल, इस काम से रुक जाएं, अपने ईमान को और इस जमीर को और इस निगरान को मजबूत रहने दें, बच जाए इस काम से, पीछे हो जाए। जब आप बच जाएंगे आप महफूज हो जाएंगे। इसीलिए हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हलाल बय्यिनुन वल हराम बय्यिनुन व बैनहुमा मुश्तबहातुन। फरमाया मुझे जो दीन दिया गया उसमें हलाल भी वाज़ह है, उसमें हराम भी वाज़ह है, व बैनहुमा, इस हलाल और हराम के माबैन, इसके दरमियान कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मुश्तबहात में से, मुश्तबहात, मुश्तबह क्या है कि जिससे इंसान को एहतियात करके चलना है। हराम तो बिल्कुल मना है ना, हलाल बिल्कुल जायज है, वो तो बिल्कुल वाज़ह है, उसमें तो इंसान को कोई मुगालता नहीं हो सकता, लेकिन खुद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को एक बात समझाई कि बास चीजें मेरी शरीयत के अंदर मुश्तबहात के दर्जे के मुश्तबह, और मुश्तबह में हुक्म क्या होना चाहिए, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको समझाने के लिए बाकायदा एक मिसाल दी कि कामयाब इंसान कौन है जो मुश्तबह से भी बच जाए। तो आपने फरमाया कि एक चराहगाह होती है, चराहगाह जानते हैं ना, जानवरों को चराने के लिए चराहगाहें होती हैं। अब गांव देहातों की जिंदगी में जो लोग जानवर पालते हैं वो सुबह शाम जानवरों को ले जाते हैं लाते हैं, तो बाज लोग तो मुतमव्वल मालदार होते हैं, वो अपनी मखसूस चराहगाह रखते हैं जाती। एक वो होती है जो एक कौम की होती है, गांव की बुनियाद पर एक चराहगाह होती है, लोग उसको तकसीम कर लेते हैं कि भाई इस गांव के जानवर जो होंगे वो यहाँ चरेंगे शाम को वापस आएंगे, दूसरे गांव की चरागाह अलग है, तीसरे गांव की चरागाह अलग है। अगर किसी दूसरे का जानवर इस चराहगाह के अंदर आ जाए और मुंह मार ले तो इनको अच्छा लगेगा बुरा लगेगा? बुरा लगेगा। इस पर कितनी बड़ी जंगें हो जाती है, लड़ाइयां होती है, लोग हथियार उठा लेते हैं, कत्लो कताल हो जाता है, कई नस्लों तक मामला खराब हो जाते हैं। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया समझदार इंसान वो है जो अपने जानवर को दूसरे की चराहगाह के करीब भी ना ले जाए। एक तो है ना अंदर ले जाना, आपने फरमाया जो करीब भी ना ले जाए। क्यों? फरमाए मबादा ये खतरा है कि ये जानवर अंदर दाखिल हो जाएगा और उसकी घास को चर लेगा, उसका नुकसान कर देगा और उसका मालिक फिर मुकाबले पे उतर आएगा। ये मुश्तबहात है।
वो चीज जो इंसान के दिल में एक शुबहात पैदा कर दे, आप पर चीज वाजह नहीं हो रही, आप ये सोच करके चले अभी कर लेता हूं बाद में पूछ लूंगा, अभी इस चीज से फायदा उठा लेता हूं बाद में पूछ लूंगा, उसका नुकसान क्या होता है कि शैतान इंसान को सहूलत पसंदी का आदि बनाता चला जाता है। आप जब एक दफा किसी चीज से फायदा उठा लेना, आजकल हर साथी के पास किसी ना किसी बैंक के डेबिट क्रेडिट कार्ड होते हैं, और अब तो चूंकि वो सरमायादारी का जमाना है, हर चीज पर एक मादियत गालिब है, तो किसी ना किसी तरीके से कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं, कुछ पैकेजेस दे देते, आप हमारा ये कार्ड है, आप किसी होटल में खाना खाएं, सुपरमार्केट से खरीदारी करें, आपको 20% डिस्काउंट दिया जाएगा। आम है ना दोस्तों ये चीजें, तो नौजवान साथी पूछते हैं, तो बहुत अच्छी चीज तो लगती है कि जहां 100 के बजाय मुझे 80 रुपए देना पड़े, जहां मेरा बिल 8000 बना उसके बजाय मुझे 6800 देना पड़े, अच्छा तो लगता है। लेकिन आया एक मुसलमान ने इस बात को समझा है, इसको पूछा है कि जिस बैंक के कार्ड को इस्तेमाल करके आप ये इस्तेफादा कर रहे हैं, इस रकम की अदायगी कौन कर रहा है, ये कोई चैरिटी इदारा तो नहीं है जो आपको आपके साथ तावन कर रहा है, न वो सुपरमार्केट वाला इतना बड़ा दिल वाला है जो एक रुपया किसी को नहीं छोड़ता, आपको 20% क्यों छोड़ रहा है। तो लाजिमी ये जो सब अदायगियां हो रही है, ये जो रिलीफ आपको मिल रहा है, ये उस बैंक की तरफ से मिल रहा है, वो बैंक इस अदायगी को कहां से कर रहा है, क्या चीज है, इतना सादा मामला तो नहीं है। मेरा अर्ज करने का मकसद यह है कि हर चीज में आज बड़ी जरूरत है कि हम उलमा से पूछ कर चलें, मसाइल को सीख कर चलें, ये कह देना कि चले अभी इस्तेमाल कर लेते हैं, फायदा उठा लेते हैं, फिर मैं जाके अपने हजरत से पूछ लूंगा, मुफ्ती साहब से पूछ लूंगा, 2-3 दफा करेंगे, चौथी दफा कहेंगे यार सब कर रहे हैं, करते रहो, तो क्या होता है, अंदर बैठा हुआ ये दिल का निगरान और ये कांटा वो काम छोड़ देता है, फिर इंसान गुनाह पे गुनाह करता है, नाफरमानी पे नाफरमानी करता है, हुकूक पे हुकूक मारता है, जुल्म पे जुल्म और बेइंसाफी करता चला जाता है, खटक तो दूर की बात है, उसके माथे पे बल भी नहीं आता, बिल्कुल वो मुतमईन होकर जिंदगी गुजार रहा होता है, गुनाह पर बेचैनी दूर की बात, बाज दफा गुनाह पे खुश हो जाता है, उसको फखर से बयान करता है कि मैं तो ये काम इतने अरसे से कर रहा हूं। नुकसान क्या हुआ कि वो मुश्तबेहात जिसने मेरे दिल में किसी वक्त खटक पैदा की थी, मैं उससे रुका नहीं, उस पर बेधड़क बेतकल्लुफ बिला तरद्दुद चलता रहा, उसने बिलाखिर इस नतीजे पर पहुंचा दिया कि आज वो सारे ममनू, वो हराम, वो मकरूह काम वो मेरी जिंदगी का हिस्सा बनते चले गए। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों और बुजुर्गों, ये अल्लाह की तरफ से एक इनाम अजीम है कि हर इंसान के दिल में अल्लाह पाक ने एक कैफियत, एक निगरान रख दिया। वल इस्म माहा कफी सदरिक, गुनाह वो है जो तेरे सीने में, तेरे दिल के अंदर खटक पैदा कर दे, और उसके बाद आगे फरमाए व करेहता अय्यत तलिया अलैहिन नास, और तुम्हें नापसंद लगे कि लोग उस चीज पर मुत्तले हो जाए, लोगों को पता चल जाए कि भाई मैंने ये काम किया है। जो इंसान अपनी ये बात दूसरे को बताना पसंद नहीं करता, वो काम वो अल्लाह के सामने कैसे कर रहा है, वो तो गलत ही होगा। इसलिए हकीम उल उम्मत हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके एक सोहबत याफ्ता बुजुर्ग गुजरे हैं हिंदुस्तान में, हजरत ख्वाजा अजीजुल हसन मजजूब रहमतुल्लाह अलैह। ये जो हजरत मजजूब थे, ये इब्तिदाअन डिप्टी कलेक्टर थे
एक अंग्रेज के इदारे में डिप्टी कलेक्टर हिंदुस्तान का एक बड़ा ओहदा था, और इन्होंने इब्तदाई जमाने में असरी तालीम भरपूर हासिल की थी, लिहाजा हिंदी और उर्दू जबान के साथ साथ इनको अंग्रेजी जबान पर बिला तकल्लुफ अबूर हासिल था। बाद में हजरत थानवी से बैत हुए, उनसे जुड़ गए, फिर जिंदगी बिल्कुल बदल गई इनकी, और बड़े आरिफाना आशिकाना अशार हैं इनके इबरत के भी। तो फरमाते मैं एक दफ़ा ट्रेन में चढ़ा, ट्रेन में सफ़र कर रहा था, तो जैसे होता है ना कि आपकी बोगी में आप हैं, तीन साथी और हैं आपके साथ, तीन बर्थें उनकी है, एक आपकी है, चार। तो वो तीन हजरात चढ़ गए, जब इनका हुआ चूके बिल्कुल बदल चुका था, बाशरा थे, टीले ढाले लिबास में थे, को लगा कि कोई मौलवी साहब हैं, अगर हम उर्दू में बात करेंगे हिंदी में तो वो तो ये समझेंगे। तो वो तीनों आपस में कुछ मशवरा कर रहे थे खास बात पर, तो तीनों इंग्लिश में शुरू हो गए। जैसे आदमी को अगर कोई जाती पर्सनल बात करनी हो और करीब में दूसरा साथी बैठा हो तो अपनी कोई दूसरी जबान शुरू कर दे ताकि उसको भी समझ ना आए। तो हजरत मजजूब फरमाते हैं कि मैं अपनी बर्थ पे लेटा हुआ, मुझे तो इंग्लिश आती थी, पूरी समझ में आती थी, तो मैं समझ गया कि तीन हजरात मेरे बारे में क्या समझते हैं कि मैं इंग्लिश जबान से वाकिफ नहीं हूं, और ये अपना एक जाती मशवरा कर रहे हैं यहां पर। अब देखिए ये वो हालत है। अब अगर कोई कमजोर आदमी हो मुझ जैसा, कहूंगा चलो यार थोड़ा सा सुन तो लेना, थोड़ा सा पता चले क्या बात हो रही, लेकिन वो अंदर का जमीर कहता है कि कुछ सही नहीं है। अगर आम बात होती तो ये हमारी सब मुश्तरका जबान में करते ना, इन्होंने क्यों दूसरी जबान चुनी। तो हजरत फरमाते मैंने ऊपर से उनसे कहा कि भाइयों एक मिनट के लिए रुक जाएं, आप लोग शायद अपना ये मशवरा अंग्रेजी जबान में इसलिए कर रहे हैं कि आपको लगा कि मुझे ये जबान नहीं आती। उन्होंने कहा जी। मैंने कहा ऐसा नहीं, मैं इस जबान से बिल्कुल वाकिफ हूं, बोल भी सकता हूं, समझ भी सकता हूं, लिहाजा अगर कोई अहम बात है तो वो इस जबान में न करे, मैं ये भी समझ रहा हूं यहां। तो बड़े मुतासिर हुए कि भाई आज के मुसलमान में ऐसे इखलाक भी मौजूद है कि वो इतनी बारीक बात में भी फौरन उसने हमें वजाहत कर दी। ये है दोस्तों उल इस्म माहा का फी सदर, कुछ गलत होते हुए आपके दिल और सीने के अंदर एक खटक पैदा हो जाए। जब इंसान मुश्तबहात से बचता है तो इसकी इस्लाह और तरबियत का अमल शुरू हो जाता है, यह नाफरमानियों से बचने लगता है। अल्लाह करीम मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا